वाह सो क्यूट डंपर। चलो इसको ले चलते हैं। चलो चलो चलो, मिट्टी भरनी है इसके अंदर। चलो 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 आगे चलो। बहुत क्यूट, कितना बड़ा है। अब इसको पीछे लेते हैं। चलो पीछे चलो, पीछे चलो, पीछे चलो। अब जेसीबी को बुलाएंगे इसमें मिट्टी भरने के लिए। जेसीबी आ जाओ, ये आगे अपनी जेसीबी कितनी बड़ी है, कितनी क्यूट है। चलो चलो चलो, अपने को ट्रक में मिट्टी भरनी है। ये आ गई अपनी जेसीबी। अब इसमें मिट्टी भरेंगे अपन, क्योंकि अपन को खड्डा बूरना है। चलो भरो मिट्टी, भरो इसके अंदर मिट्टी भरो। आओ, कितनी मजबूत है, कितनी बड़ी है। हाँ भरो, और भरो, और भरो। ये हो गया, भर गया। थोड़ा सा और भर दो, थोड़ा सा और भर दो इसके अंदर। बस बहुत है। अब अपन डंपर को लेके चलेंगे। बस बहुत है। डंपर चलो, डंपर चलो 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 चलो। ये डंपर आ गया। चलो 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 चलो, आराम से आराम से आराम से, गिरा मत देना, आराम। ओ बच गया, सो क्यूट। चलो चलो ले चलो, चलो चलो। चल रहा है अपना डंपर। ओ नो, ये खड्डे में गिर गया। ओ नो, क्या करेंगे, बहुत बड़ा खड्डा है। क्या करेंगे अब अपन। चलो किसी को हेल्प के लिए बुलाते हैं। हेल्प मी, हेल्प मी। आ गया ट्रैक्टर। ट्रैक्टर अपनी हेल्प करेगा। कितना बड़ा ट्रैक्टर है, इसकी तो टोली भी नहीं है। ये तो आराम से खींच लेगा, अपने डंपर को आराम से निकालेगा। वाह सो क्यूट। हाँ इसको पीछे लो, बैक लो, बैक लो, बैक लो। हाँ अब इसमें रस्सी बांध देंगे अपन। ये रस्सी बन गई। खींचो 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 खींचो। ओ नो, ट्रैक्टर से भी नहीं खींच रहा है। अब क्या करे, किसी और को बुलाना पड़ेगा। किसको बुलाए। अब तो मेरे को लगता है जेसीबी को बुलाना पड़ेगा। ट्रैक्टर से नहीं हो रहा है। देखो देखो, आगे के पांव टायर उठ रहे इसके। जेसीबी आ जाओ, आ जाओ। ये अब जेसीबी आएगी, जेसीबी अपने हेल्प कराएगी। अब ट्रैक्टर और दोनों को मिलके खींचेंगे। हाँ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। हाँ पीछे से धक्का देना, आगे से ट्रैक्टर खींचेगा। हाँ पीछे से धक्का दो, दो दो लगाओ, दो लगाओ, दो। ये निकल गया, निकल गया। अब अपन को इस खड्डे को बूरना है, ताकि कोई दूसरी गाड़ी इसमें फंसे नहीं। हाँ बस बहुत है, बहुत है, बहुत है, बहुत है। निकल गई, निकल गई। अब इस खड्डे को बूरना है। हाँ खाली करो, खाली करो, डंपर ऊपर करो, ऊपर करो। ये ऊपर हो रहा है। ये भर गया। ये खड्डा हो गया। अब ये किसी की गाड़ी नहीं फंसेगी, आराम से। देखो ट्रैक्टर भी निकल गया। वाह सो